हेलो, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये क्या है। ये है हमारा सैमसंग का 45 वाट का पीडी पावर अडेप्टर। यहाँ पे आप देख सकते हो कॉम्पैक्ट डिज़ाइन यूएसबी टाइप सी पोर्ट है एंड टाइप सी टू सी केबल आपको इसके अंदर मिलती है लगभग 1.8 मीटर्स की। एंड ये है हमारा जो है सैमसंग गैलेक्सी S24 अल्ट्रा का डिवाइस। ओके, अब देखिए इसे मैंने ऐसे रखा हुआ है। उसके साथ में मेरे पास जो भी का गोरिल्ला पॉड है, यहाँ पे सिंक्रोनस मोटर भी मेरे पास है, बहुत सी चीज़ें हैं मेरे पास। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो इसका लिंक्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। उसके साथ में बेसिकली यहाँ पे ये चार्जर है। तो ये है 45 वैट्स का सैमसंग का चार्जर। ठीक है, तो यही है 45 वैट्स का पीडी पावर अडेप्टर जिससे हमारा सैमसंग डिवाइस चार्ज होता है। अब ये चार्ज होने में कितना टाइम लगाता है, क्या लगाता है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन मैंने ऑलरेडी आपको अपडेट करके जो है वो बता दी है। अगर आप इसे देखना चाहते हो तो मैं क्या करता हूँ, इसे अनलॉक कर लेता हूँ। अब फिलहाल यहाँ पे कितना टाइम दिखा रहा है देखिए। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे लगभग बता रहा है कि 1 आवर 1 मिनट लगेगा इसे फुल चार्ज होने में। तो लगभग ये 1 घंटा तो ले ही लेता है फुल चार्ज होने में। तो मैं आपको यहाँ पे सेटिंग्स में भी जा करके बताता हूँ कि कैसा एंड कितना टाइम ये फ़िलहाल बता रहा है। तो एक बार बस मैं चेक कर लेता हूँ इसकी सेटिंग्स में। सेटिंग्स किधर गई इसकी। ओके, तो बैटरी में देखिए आप यहाँ पे आपको बता रहे हैं 1 आवर 1 मिनट लगेगा एंड उसके बाद ये चार्ज हो जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया चल जाता है। मैंने अमेज़ोन से इसे परचेस किया है। अगर आप लेना चाहते हो तो आप इसे परचेस कर सकते हो। लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। एंड आपको ये वीडियो कैसा लगता है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो।